हेलो फ्रेंड्स, मैं रंजित एसकेंड कोड में आपका स्वागत है। मेरे पास आज एक वैगनर गाड़ी है दोस्तों, सीएनजी और पेट्रोल कंपनी फिटेड लगी है। इस गाड़ी में जो बेसिकली प्रॉब्लम है ना, कस्टमर कंप्लेन है जो गाड़ी सीएनजी पे मिसिंग कर रही है और झटके भी ले रही है और इंजन चेक लाइट है ना ब्लिंकिंग कर रही है। और पेट्रोल पे गाड़ी फर्स्ट क्लास चल रही है, पेट्रोल पे कोई दिक्कत नहीं है। तो आज की वीडियो में इस प्रॉब्लम को चेक करेंगे, डायग्नोस करेंगे कि इसमें हमें क्या मिल रहा है, फिर मैं आगे आपको दिखाता हूँ। दोस्तों ऐसा है कि मेरी वीडियो है ना, कुछ मैं गाड़ी का काम करते रहता हूँ, बनाते रहता हूँ। ऐसा नहीं कि मैं फॉल्ट को डायग्नोस करने के बाद बनाता हूँ। तो थोड़ा वीडियो को दिखा कीजिए, क्योंकि हम कहीं पे नौकरी करते तो वहाँ पे हमारे लिए पॉसिबल कम है कि हम सब वीडियो के पहले काम कर ले फिर उसके बाद वीडियो स्टेप बाय स्टेप बनाए, ऐसे कुछ नहीं है। तो मैं डायग्नोस करते चलूँगा इस प्रॉब्लम को, आपको दिखाता चलूँगा किस में क्या मिल रहा है। बन रही है हमारे वीडियो के साथ में। आप देख सकते हैं गाड़ी यहाँ पे मिसिंग कर रही है पूरा बुरी तरह से। चेक इंजन लाइट आ रही है और यहाँ पे ना सीएनजी पे लाइट है, देख रहे हो ना आप, गाड़ी सीएनजी पे लगी है। यानी सीएनजी पे चलने के बाद ना गाड़ी बिल्कुल ही मिसिंग कर रही है। और जो चेक लाइट है ना यहाँ पे, ये ब्लिंकिंग कर रही है, ऐसे ऐसे ऑन ऑफ कर रही है। यहाँ पे सीएनजी में जाएंगे हम कि कस्टमर बता रहे सीएनजी में प्रॉब्लम है, सीएनजी चलती है समय मिसिंग कर रही है गाड़ी। ओके, रीडिफॉल्ट कोड करेंगे किस गाड़ी में, कोड क्या है, मतलब कि प्रॉब्लम क्या है। थोड़ा जल्दी में हो दोस्तों, थोड़ा वीडियो को मैनेज कीजिएगा आप लोग। ओके, अभी डिफॉल्ट कोड करते हैं। यहाँ पे देखिए क्या दिखा रहा है, P00202 इंजेक्टर सर्किट ओपन सिलेंडर 2, मतलब सिलेंडर नंबर 1 2 नंबर बता रहा है। यो इंजेक्टर सर्किट है ना, ओपन है। इसकी तार भी लूज हो सकता है, कट हो सकता है, या इंजेक्टर के अंदर से कॉइल टूट गया हो। अब कैसे क्या, अब इसी प्रॉब्लम को हम चेक करने वाले हैं। चलिए मैं दिखाता हूँ इंजन कैसे कर रही है। थोड़ी दोस्तों कैमरा के आगे मिट्टी आ गया था, देखिए इंजन कैसे मिसिंग कर रही है, देख रहे हो ना आप। इस पोजीशन में देखिएगा तो जो दिखा रहा है ना कोड, स्कैनर पे 2 नंबर सिलेंडर की सीएनजी का सिलेंडर ये है, 1 2। इस पर प्रॉब्लम दिखा रहा है, तो इस पर हम देखेंगे कि इसमें हमें क्या मिल रहा है, फिर मैं आगे दिखाऊंगा। अब यहाँ पे ये देखिए 2 नंबर का हमने कनेक्टर उतार दिया। यहाँ पे प्लस इसकी आ रही है, मतलब जो सप्लाई आना चाहिए ना, सप्लाई तो पूरा आ रहा है। यहाँ पे सप्लाई तो आ रहा है इस वायर में, देख रही है आपने। 2 नंबर की है, 1 नंबर की लगा है। यहाँ पे क्लियर करके दिखा देता हूँ आपको, वहाँ पे दिखता हुआ है। ये 2 नंबर का हमने निकाल रखी है कनेक्टर को, तो सप्लाई से कन्फर्म हो गया कि सप्लाई आ रहा है। अब हम क्या करेंगे, 2 नंबर का जो सिलेंडर है ना, जो इंजेक्टर सिलेंडर, इसको 1 नंबर में डालेंगे, 1 नंबर को 2 नंबर में डालेंगे। फिर हम स्कैन करके देखेंगे, फिर गाड़ी को स्टार्ट करके देखेंगे कि अब क्या कोड चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर कोड चेंज हो गया तो ये हमारा जो इंजेक्टर है ना, इसकी सीएनजी वाली, ये ख़राब है। अगर नहीं हुआ तो फिर आगे क्या मिलता है, फिर आगे आपको मैं दिखाऊँगा। आप देख सकते हैं 1 नंबर वाले को हमने 2 नंबर में डाल दिया, 2 नंबर वाले के 1 नंबर में डाल दिया। यहाँ मैंने जो मार्का जो लगाया था। अब गाड़ी स्टार्ट करते हैं, फिर देखते हैं स्कैन करने पे क्या कोड बन रहा है। गाड़ी स्टार्ट है, यहाँ सीएनजी पे देख रहे हो। क्लच टाइमीटर में हमने क्लियर करा था तो लाइट भी चला गया, लेकिन गाड़ी मिसिंग कर रही है अभी दोस्तों। एक बार ये डिफॉल्ट करके देखता हूँ फिर से, इंजेक्टर चेंज करने के बाद में, एक्सचेंज करने के बाद में, सॉरी, P0202 इंजेक्टर सर्किट ओपन सिलेंडर 2। दोस्तों क्लियर कोड नहीं हुआ, कोड वही आ रहा है। तो इससे कन्फर्म होगा कि हमारा इंजेक्टर भी सही है, सप्लाई भी आ रहा है यहाँ पे। तो दोस्तों ये पंगा वायरिंग में, क्योंकि इंजेक्टर सर्किट के कोड दे रहा है। तो सर्किट के कोड में है ना, ज़्यादातर सर्किट में दिक्कत होता है, सर्किट ओपन दिखा रहा है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें हमें क्या मिला है, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। थोड़ा मैं भी घूम गया था इस प्रॉब्लम को डायग्नोस करने में, लेकिन आपके साथ ऐसे ना हो। चलिए दिखाता हूँ। वहाँ सप्लाई भी आ रहा था, लेकिन देखते हैं कि इसमें क्या मिला है हमें। चलिए दिखाता हूँ मैं आपको। देखिए गाड़ी अभी भी मिसिंग कर रही है, पूरा बुरी तरह से एकदम मिस कर रही है। आज सिलेंडर पे कोड भी दे रहा है स्कैनर पे। जो हमें इसमें दिक्कत मिला है मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ क्या हमें इसमें मिला है इस गाड़ी में। देखिए इसकी कनेक्टर है ना, सीएनजी का ECM है यो, और वो अपनी गाड़ी का ECM है यो, इंजन वाली, जिसमें हमें मिला है। प्रॉब्लम दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ देखिए, ये क्लियर करके दिखाऊँ आपको। सॉरी, दिख रहा है कि नहीं, देखिए, देख रहे हो, देखिए क्लियर होता होगा। ये वायर है ना, थोड़ा सा कट के थोड़ा सा इसमें रह गया था, देखिए यहाँ पे, देख रहे हो आप। क्लियर नहीं हो रहा है, एक बार मैं जूम आउट करके दिखाता हूँ मैं आपको। देख रहा है, नहीं हो रहा है क्लियर अभी। देखिए यहाँ पे, देखिए, देख रहे हो वायर क्लियर। सॉरी, यहाँ देखिए क्लियर हो गया होगा आपको। ये जो वायर है ना, आधा कटा हुआ है, आधा और आधा लगा हुआ है इसमें, इसलिए वहाँ बल्ब भी जल गया था, क्योंकि थोड़ी बहुत करंट की तो सप्लाई होता होगा वहाँ तक, तो इसीलिए देखिए कितने वायर कटे हुए हैं। दोस्तों मैं आपको क्लियर करवा के ही रहूँगा, देखिएगा। ये देखिए यहाँ देख रहे हो वायर जो कटा हुआ है, यहाँ पे क्लियर नहीं हो पा रहा। मैंने यहाँ पे बल्ब लगा दिए, देख रही है, एक बंदे बल्ब दिखा रहे हैं हमें। ये देखिए, सॉरी, मैं इसको नोच लेता हूँ एक बार, 2 सेकंड मैं कर लूँगा ब्रेकिंग इसके लिए। आप ये देखिए, देख रहे हो ना, क्लियर हो गया होगा कैसे आधा वायर कट गया और आधा लगा हुआ है। दोस्तों अगर एक इंजेक्टर बाहर की तरफ रहता ना, एक ऐसी टेस्टिंग करके आपको दिखाते हैं। यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप जिसको बोलते हैं,
लेकिन यहाँ पे तो इंजेक्टर इसके पीछे इसलिए हो नहीं पाया, तो काफ़ी कंफ्यूज करने वाला प्रॉब्लम है यो। लेकिन फिर भी हमने ट्रेस कर लिया है, क्योंकि सर्किट के अकॉर्डिंग तो ज़्यादातर सर्किट में दिक्कत मिलता है। देखिए, देख रहे हो ना आप, कई सारे इंजेक्टरों को दिखा रहा है, लेकिन मेन जो थोड़ा ज़्यादा कट गया वो उसकी दिखा रहे हैं। मुझे लग रहा है एक अर्थिंग क्या है और एक किसी को इंजेक्टर का। इन्हें अब रिपेयरिंग करते हैं, फिर मैं करके दिखाता हूँ आपको। आप ये देखिए, हमने वायरिंग को छोड़ लिया है दोस्तों। यहाँ पे है ना 4 वायर ब्रेक था, मतलब थोड़ा थोड़ा कट के थोड़ा लगा हुआ था। ब्रेक बिल्कुल ही ना बोल सकते इसको, सॉरी। अब इसको मैं कनेक्ट करता हूँ, फिर दिखाता हूँ मैं आपको। आप देखिए, गाड़ी CNG पे है। वायरिंग रिपेयरिंग करने की बात कर रहा हूँ मैं आपसे। आप ये देखिए, गाड़ी के अंदर कोई मिसिंग नहीं है। ये होता होगा आपको, ये धुंधला दिखाई दे रहा है, सॉरी। हाँ, कोई मिसिंग नहीं है। देखिए, गाड़ी स्टार्ट है हमारी। यहाँ पे हल्की रेस करके दिखाता हूँ मैं आपको। देख रहे हो, वायरिंग पर टेम्परेरी अभी टेप हमने लगा रखा है। अब इसको बढ़िया से टेपिंग करेंगे। और जो हमने निकाल रखे थे यहाँ पे, ये देखिए प्लास्टिक के कवर, इसको भी यहाँ पे फिट करूँगा। अब चलिए स्कैन पर देखते हैं डिलीट हुआ कोड कि नहीं हुआ क्लियर। सॉरी, अब चलिए रीड फॉल्ट कोड करके देखते हैं। कोड आ रहा है, अब इसको क्लियर करेंगे एक बार। क्लियर फॉल्ट कोड, ओके हो गया। गाड़ी की इग्निशन हम ऑफ़ करते हैं, फिर इसको हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करते हैं यहाँ पे, और फिर रीड फॉल्ट कोड करते हैं इसमें हुआ कि नहीं हुआ। देखिए, नो ETC आ गया यहाँ पे, यानी कि प्रॉब्लम हमारा सॉर्ट आउट हो गया इस गाड़ी में। जैसे कि आपने देखा दोस्तों, इस प्रॉब्लम को हमने कैसे सॉर्ट आउट किया। देखिए, जब इंजेक्टर का हमने सप्लाई चेक किया इस पर, तो सप्लाई भी आ रहा था यहाँ पे। फिर भी अब इंजेक्टर भी एक्सचेंज करके देख लिया, 1 नंबर की 2 नंबर में, 2 नंबर के 1 नंबर में डाल दिया, फिर भी कंप्लेन नहीं हो पाया दोस्तों। प्रॉब्लम कंप्लीट नहीं हो पाया हमसे। तो जो लास्ट में हुआ कि सर्किट का कोड दे रहा है, कि सर्किट का कोड होने का मतलब है कि सर्किट में 99% प्रॉब्लम सर्किट में ही मिलता है, मतलब कि वायरिंग में ही मिलता है। फिर इसको मैंने वायरिंग टेस्ट करना शुरू किया ना, ये घुमा देने वाली थोड़ी प्रॉब्लम थी यहाँ पे दोस्तों। अगर इंजेक्टर बाहर की तरफ होता ना, एक ऐसी टेस्टिंग करके दिखाता ना मैं आपको, कि आप किसी भी सर्किट को, इंजेक्टर हो, मोटर हो, कोई सा भी आराम से चेक कर सकते थे। अब यहाँ पे पता है क्या हुआ होगा, आधा तार कटा हुआ था, आधा तार बचे हुआ यहाँ पे है ना। इसलिए हम देता होगा इसको ग्राउंड, मतलब पूरा, लेकिन ये ग्राउंड यहाँ पे पूरा नहीं आ पाता होगा। मान चलो इसी हम 12 वोल्ट दे रहे हैं, तो यहाँ तक तार में पता है कितना आता होगा, 10 वोल्ट 8 वोल्ट आता होगा। और भी हम क्लोज कनेक्टर में चेक करते जब, लेकिन हमारे पास पॉसिबल नहीं बना, क्योंकि इंजेक्टर इसके पीछे की तरफ से है। और कोई दूसरी गाड़ी आ रहा है तो उस पर मैं आपको करके दिखाऊंगा कि कैसे टेस्ट करना है। ऐसा नहीं कि सब चीज़ देखिए इसमें क्या क्या है। गाड़ी हमारे पास कहीं और से आई है, ये पहले मैंने बताया नहीं था। अगर वीडियो पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन का बटन दबा दें, ताकि ऑटोमोबाइल से रिलेटेड जो कोई छोटे मोटे वीडियो बनाऊँ जो आपके पास जल्द से जल्द पहुँच पाए।